पता है तुझे आज यहाँ क्यों लाया? क्योंकि इधर कोई झूठ नहीं बोलता, सच कह रहा हूं। तू मुझे बहुत अच्छी लगती है, और अगर तू ट्राई करे तो गारंटी है मैं भी तुझे अच्छा लगूंगा। मंदिर में भी हीरोपंती। यार अब क्या करूं, सबको आती नहीं, मेरी जाती नहीं। हाथ छोड़।